अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सबा भट्टी और आप देख रहे हैं MAT20 न्यूज HD। आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। खबर शामिल करते हैं चिन्योट से। ब्यूरो चीफ मुख्तार अहमद अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO अब्दुल्ला अहमद का सैलाब के हवाले से मुख्तलिफ इलाकों का विजिट। DPO अब्दुल्ला अहमद ने सैलाब की सूरत हाल और इमदादी और हिफाजती सरगर्मियों का जायजा लिया। सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र मुतासरा इलाकों में पुलिस हिफाजती सरगर्मियाँ जारी रखने की हिदायत। पुलिस फोर्स जिले इंतजामिया और रेस्क्यू इदारों के साथ काम कर रही है। दरियाओं के किनारे देहातों मुतासरा इलाकों में पुलिस की पेट्रोलिंग और दीगर इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। कंट्रोल सेंटर से सैलाबी सूरत हाल की मुसलसल निगरानी की जा रही है। DPO अब्दुल्ला अहमद ने तमाम ज़राए बरूए कार लाते हुए लोगों की जानो माल की हिफाजत को यकीनी बनाया जाएगा। DPO